मेरा गीत अमर कर दो। बन जाओ मित्र मेरे गीत अमर कर दो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन। नई रीत चलाकर तुम ये रीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरे रीत अमर कर दो। आकाश सा सोनापन मेरे तन्हा मन में, पायल छलकाती तुम आ जाओ जीवन में। सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरे गीत अमर कर दो। जग ने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा, सब जीता किए मुझसे मैं हरदम ही हारा। तुम हार से दिल अपना मेरी गीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरी गीत अमर कर दो। एक ही गीत है तो मैं गा रहा हूँ, गुनगुना रहा हूँ। प्रेम का एक ही गीत है जो मैं गा रहा हूँ, गुनगुना रहा हूँ। प्रेम का, ध्यान का, भक्ति का, साक्षी का। शायद एक गीत सुनते सुनते किसी के भीतर, किसी के हृदय में प्रेम का फूल खिल जाए। शायद इस गीतों को सुनते सुनते थोड़ी सी ध्यान की बूंदाबांदी तुम्हारे जीवन पे हो। तुम्हारे भीतर से ध्यान की गंगोत्री का जन्म हो और वो ध्यान की सरिता बहते बहते इस परमात्मा के महासागर से जाके जुड़ जाए। भक्ति के पंख लगे तुम्हें और तुम विहरो ऊंचे आकाश में श्रद्धा के, ताकि जो अदृश्य है, जो किसी को दिखाई नहीं देता, और श्रद्धा की आंखों से तुम्हें दिखाई पड़ने लगे। शायद ये गीत सुनते सुनते तुम्हारे भीतर साक्षी का बोध गहरा हो और तुम भी वो पालो जो अष्टावक्र ने पाया है, जो जनक ने पाया है। होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। गीत तो मैं शाश्वत का ही गा रहा हूं। अमरत्व का तो गीत है। जो अमृत से जन्मा है वो तो अमर भी होगा, उसे नष्ट कैसे किया जा सकता है। फिर भी मैं आपसे कह रहा हूं कि होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। होठों से छू लेने का मतलब क्या है? जो गीत मैं गा रहा हूं वो गीत मेरा अपना ना हो और तुम्हारा भी अपना बन जाए। जिस अनुभूति को मैं जी रहा हूं वो अनुभूति तुम्हारी भी बन जाए। जिस अदृश्य जगत के द्वार मेरे लिए खुल गए तो तुम्हारे लिए भी खुल जाए। मगर कोई गीत तुम्हारे ओठों को छुएगा कब? वो तभी संभव है जब वो गीत तुम्हारे दिल को छू लेगा। वो गीत अगर तुम्हारे हृदय के वीणा को, तारों को कंपित करे, उससे संगीत जन्मे,
वो गीत तुम्हारे हृदय को छू ले तो अनायास ही वो तुम्हारे ओठों को भी छू लेगा। ओठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। तुम देखते हो कोई गीत हम जब गुनगुनाते हैं तो गुनगुनाते वक्त अगर कोई हमारे आसपास है तो उसके होठों को भी वो गीत छू लेता है। जो गीत तुम गा रहे थे, जो तुम्हारे साथ है, वो भी वो गीत गुनगुनाने लगते हैं। ऐसा बहुत बार होता है। अगर नहीं हुआ तो आप प्रयोग करके देखो। अगर 4 लोग बैठे हैं, कोई गीत तुम गाओ, तुम पाओगे उस 4 में से किसी के होठों पे भी वही गीत गूंजने लगेगा। होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। जो मैंने पाया है वो तुम भी पाओ। तुम्हारे भीतर से भी उन गीतों का जन्म हो, उन गीतों का जन्म हो। वही शाश्वत का अमरत्व का गीत। जैसे एक दिए हुए जले हुए दिए को अगर सामने रखो, एक बूझा दिया उसके करीब आ जाए तो बूझा दिया भी उस ज्योति से, उस अग्नि से, उस जलते हुए दिए के करीब आकर तो दिया भी जल जाएगा। रोशनी और बढ़ेगी और वो जला हुआ दिया फिर और 1000 दियों को जलाने के लिए क्षमता रखेगा और उसके निकट और 1000 दिए जलेंगे। होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरे, मेरी प्रीत अमर कर दो। प्रीत तो अमर ही है। बन जाओ मीत मेरे, जिस प्रेम में मैं जी रहा हूं, जिस प्रेम में मैं सांस ले रहा हूं, अस्तित्व के जिस प्रेम के साथ मेरी लयबद्धता हुई है, ऐसे ही तुम्हारी भी इस अस्तित्व के साथ एक लयबद्धता स्थापित हो। कोई अदृश्य तार तुम्हारे और अस्तित्व के बीच जुड़े हुए, उसका पता तुम्हें चले, तब तुम मेरे मिल बन जाओ और तब ये प्रीत और दूर दूर तक फैलेगी। होठों से छू लो तुम मेरा गीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरे, मेरी प्रीत अमर कर दो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन, ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन। प्रेम में हम क्या क्या देखते हैं? जात देखते हैं, धर्म देखते हैं, घरदार देखते हैं, जन्म कुंडली देखते हैं और न जाने क्या क्या देखते हैं। सब कुछ देखते हैं सिवाय प्रेम के। ना जन्म की सीमा हो, ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। प्रेम में ना उम्र की सीमा होती है, ना जन्म का बंधन होता है। अगर होता हो तो वो प्रेम है ही नहीं, उसे प्रेम कहा नहीं जाएगा। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन। मगर मन को भी देखने की जरूरत क्या है? जिस प्रेम को तुम प्रेम समझते हो वो प्रेम है ही नहीं। वो प्रेम के नाम पर एक दूसरे पे अधिकार जमाने की बात है, एक दूसरे की स्वतंत्रता में बाधा पड़ने की बात है।
एक दूसरे पे अपनी मालकियत थोपने की बात है। जैसे तुम्हारा प्रेम किसी व्यक्ति को वस्तु में रूपांतरित कर चुका है, तो उस प्रेम की तो बात नहीं कर रहा हूं मैं, उस शाश्वत प्रेम की बात कर रहा हूं जो रोशनी की तरह है। कोई दीप अगर जल जाए तो उसकी रोशनी सबके लिए होती है, किसी एक के लिए नहीं। उसका कोई पक्षपात नहीं होता कि जो अच्छा है उसे मैं उजाले से भर दूंगा और जो बुरा है उसको मैं रोशनी नहीं बांटूंगा। सूरज जब उगता है तो सबके लिए है, कि चाहे पशु हो, पक्षी हो, अच्छे लोग हो, बुरे लोग हो, वो सभी को सांसें दे रहा है, वो सभी को रोशनी दे रहा है। ऐसा ही प्रेम तुम्हारे भीतर विकसित हो, जो किसी शर्त के कारण ना हो, न उसमें उम्र की सीमा हो, न जन्म का बंधन हो। और यहाँ तक मन की भी क्या जरूरत है। बहुत बार ऐसा हो जाता है कि कोई किसी प्रेम में पड़ गिरता है और फिर वो हजारों कारण ढूंढ लेता है कि इस कारण मैं तेरे प्रेम में गिरा, ये कारण है। मगर ये सारे कारण, इन कारणों की जरूरत नहीं, प्रेम काफी है। कारण तो बाद में तुम ढूंढ लोगे अगर ढूंढना चाहो, मगर प्रेम अनायास होता है बिना कारण। कोई सोच समझकर जानबूझकर प्रेम करता है, उस प्रेम में स्वार्थ हो सकता है। प्रेम का फूल अनायास खिलता है तुम्हारे हृदय, वो तुम्हारे बस में भी नहीं होता और तुम्हें आविष्ट कर लेता है। तुम उसमें डूब जाते हो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन, नई रीत चलाकर तुम ये रीत अमर कर दो। अब ये पुरानी परंपरा, ये रीत बहुत पुरानी हो चुकी, जहां बाकी सब बातों की हिसाब किताब रखा जाता है सिवाय प्रेम के। तुमसे मैं कहता हूं तो प्रेम तो प्रथम रखो, फिर बाकी सारी चीज गैर जरूरी है। प्रेम मात्र काफी है, कुछ और चीजों की क्या जरूरत है। तो प्रेम से भरे हुए हृदय जब करीब आते हैं तो उनका जीवन एक और अलग दुनिया में लेकर वो चलने लगते, अपने साथ रहते हैं इसी दुनिया में, मगर किसी और लोग का द्वार उनके लिए खुल जाता है। और मैं चाहता हूं कि ये रीत, नई रीत तुम चलाओ और उसे अमल कर दो। ना उम्र की सीमा हो, ना जन्म का हो बंधन। जब प्यार करे कोई तो देखे केवल मन, नई रीत चलाकर तुम ये रीत अमल कर दो। बन जाओ रीत मेरी प्रीत अमल कर दो। आकाश सा सूनापन मेरे तन्हा मन में, पायल छनकाती तुम आ जाओ जीवन में। सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो। सूनापन दो तरीके का होता है। एक सूनापन है जो खलता है, चुभता है, जो तुम्हें बेचैन करता है, अस्वस्थ करता है। मगर एक सूनापन ऐसा भी है
जो तुम्हें प्रसन्नता से भर देता है, जो तुम्हें आनंद से भर देता है, जो तुम्हारे जीवन में एक महाउत्सव का प्रारंभ करने का कारण बन जाता है। सुनेपन को ये मत समझने का कि सभी सुनेपन उदासी और गंभीरता के हैं। एक सुनापन ऐसा भी है जिसमें संगीत है, उत्सव है, आनंद है। आकाश सा सुनापन, मैं भी ये ऐसे सुने मन को जी रहा हूं जहां आनंद है, जिसकी कोई सीमा नहीं है। आकाश सा सुनापन मेरे तन्हा में। तन्हाई का मतलब उदासी नहीं है। तन्हाई ऐसी जो प्रभु के प्यार में डूबी हुई है, जो परमात्मा का रस ग्रहण कर रही है, जो अस्तित्व के इस महाउत्सव में सम्मिलित हो गई। आकाश सा सोनापन मेरे तन्हा मन में, पायल छनकाती तुम आ जाओ जीवन में। सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो। और तुम्हें अगर इस आनंद उत्सव में सम्मिलित होना है तो तुम्हें पायल पहनकर आना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ नाच हो रहा है, यहाँ नृत्य है, यहाँ संगीत है। तुम ऐसे गंभीर चेहरे बनाकर मत आ जाना, क्योंकि परमात्मा गंभीर नहीं है। ये सारा महाउत्सव का आयोजन उसका तो है। ये चांद सितारे, नदियां धारे, ये सागर, ये धरती, ये अंबर, हर जगह पे अगर ध्यान से देखो तो तुम पाओगे अस्तित्व एक महाउत्सव में सम्मिलित है। अगर उस उत्सव में तुम भी सम्मिलित होना चाहते हो, तुम भी इसका हिस्सा बनना चाहते हो, तो पायल छनकाते तुम आ जाओ जीवन में। सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो। और तुम्हें अपनी सांसें देना पड़ेगा, सांस देनी पड़ेगी, मतलब तुम्हें अपना जीवन देना पड़ेगा, तुम्हें अपने आप को ही देना पड़ेगा। तभी वो शाश्वत का संगीत तुम्हारे भीतर गूंजेगा, जिसको ओंकार कहते हैं, जिसको नानक कहते हैं एक ओंकार सतनाम। वही ओंकार, वही तो शाश्वत का संगीत है, वही तो तुम्हारे भीतर गूंज रहा है, वही इस अस्तित्व के केंद्र में है। उसी शून्य से, उसी संगीत से तो ये सारा विस्तार विराट अस्तित्व का निर्मित हुआ है, और फिर उसी में फिर सारा विलीन हो जाएगा। सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो। तुम्हें अपने आप को देना पड़ेगा। जब तुम्हारा अपना जीवन तुम दांव पे लगाओगे, तभी तुम्हारे भीतर से वो ओंकार का संगीत गूंजेगा। उससे कम से काम नहीं चलेगा। आकाश सा सूनापन मेरे तन्हा मन में, पायल छनकाती तुम आ जाओ जीवन में। सांसें देकर अपनी संगीत अमर कर दो। बन जाओ मीत मेरी गीत अमर कर दो। जग ने छीना मुझसे मुझे जो भी लगा प्यारा, सब जीता किए मुझसे मैं हरदम ही हारा। कोई चीज जब तुम्हें दुख देती है
तुम गहरे में खोजोगे तो तुम पाओगे। उसका कारण तुम्हारी अपेक्षाओं में। जितनी बड़ी अपेक्षा उतना बड़ा दुख। इसलिए जो भी तुमसे कोई चीज छीनी जाती है, जब तुम उस पर अपनी मालिकियत थोपते हो, तुम्हें लगता है कि ये तुम्हारा है, ये तुम्हारा हक है, तुम्हारी मालिकियत है। और तब अगर तुमसे छीनी जाती है तो दुख लगता है। मगर गहरे से अगर सोचो तो तुम्हारा अपना क्या है इस जीवन में, क्या लेकर तुम आए थे और क्या लेकर तुम जाओगे। मैंने सुना एक युवक के बारे में। एक युवक ने